ये वतन का राग। वतन का राग सुनने वाले सभी श्रोताओं को सुनीता सिंह का नमस्कार। श्रोताओं, वतन का राग कार्यक्रम में आज हम चर्चा करेंगे लोकगीतों में स्वाधीनता के रंग की। भारत एक बहुभाषी देश है। देश की प्रमुख भाषाओं के अलावा छोटे छोटे इलाके में बोली जाने वाली बोलियां भी जीवन के संस्कारों से संपन्न हैं। ऐसा कहा जाता है कि स्वाधीनता का संघर्ष आरंभ में बड़े बड़े नगरों तक सीमित रहा, फिर धीरे धीरे उसका विस्तार कस्बों और गांवों में हुआ। वस्तुतः राष्ट्रीय मुक्ति संघर्ष कई विचारधाराओं में बटा हुआ था, जिसने अलग अलग लोगों को प्रभावित किया। अभिजात्य वर्ग अहिंसात्मक आंदोलन का पक्षधर था। क्रांतिकारियों के प्रभाव से युवा वर्ग ने बलिदान और उत्सर्ग का रास्ता अपनाया, जबकि रूसी क्रांति से प्रभावित विचारधारा के लोगों ने मजदूरों और किसानों को स्वाधीनता आंदोलन से जोड़ा। लक्ष्य और उद्देश्य सभी का एक था, पूर्ण स्वराज्य की प्राप्ति, पर रास्ते थे अलग अलग। इन्हीं विचारधाराओं से स्वाधीनता आंदोलन से जुड़े शिष्ट और लोक साहित्य की सर्जना हुई। बड़े कवियों ने एक विराट फलक पर पूरे देश को रखकर महत्वपूर्ण रचनाएं की। उर्दू साहित्य ने सिलसिलेवार एक एक दिन के संघर्ष को अपनी नज़मों और शायरी में जगह दी। वहीं लोक साहित्य ने छोटी छोटी गेय रचनाओं को लोकगीत जैसा स्वरूप दिया, जिसमें स्थानीय समाज, गांव, इलाके के वीरों और शहीदों को याद किया। ये आज भी उतने ही लोकप्रिय हैं और गांवों में पीढ़ी दर पीढ़ी हस्तांतरित होते रहते हैं। ये निरक्षर और अपढ़ जनता की वाचिक परंपरा में आज भी जीवित हैं। राष्ट्रीय मूल्यों से सजे बोलियों के इन गीतों में अभिव्यक्ति बहुत प्रभावी ढंग से उभर कर आई। ग्रामीण जनता की रागात्मक भावना धीरे धीरे क्रांतिकारिता की ओर मुड़ने लगी। अनेक लोक गीतकार जनता का प्रतिनिधित्व करते हुए स्वाधीनता संघर्ष में कूद पड़े। 1857 के शहीदों और देश की स्वतंत्रता के लिए वंदे मातरम और इनकलाब जिंदाबाद का नारा बुलंद करने वाले क्रांतिकारियों का यशोगान करके कवियों ने ग्रामीण निरक्षर और सुसुप्त जनता को क्रांति का संदेश दिया। एक बुंदेली लोकगीत। रंगी झांसी भरोसे ना रहियो ना रहियो ना रहियो ना रहियो। लोहागढ़ कठिन मवास पे रंगी झांसी भरोसे ना रहियो ना रहियो ना रहियो ना रहियो। तोप चले गोला चले भालन की है मार, जहाँ शीश हथेली ले चले जहाँ शीश हथेली ले चले। यमराजा के सिरदार पे रंगी झांसी भरोसे ना रहियो ना रहियो ना रहियो ना रहियो। लोहागढ़ कठिन मवास पे रंगी झांसी भरोसे ना रहियो ना रहियो ना रहियो ना रहियो। ये बानपुर वारे की मर्दन रपत जुझारे की। ये बानपुर वारे की मर्दन सिंह रपत जुझारे की। सेना सजन भजन रमतूला चोट समर नगारे की।
अंग्रेजन के घरे उतर गई पेनीदार दुदारे की, झांसी भरोसे ना रहियो ना रहियो ना रहियो ना रहियो। लोहागढ़ कठिन मवास फिरंगी, झांसी भरोसे ना रहियो ना रहियो ना रहियो ना रहियो। लोहागढ़ कठिन मवास फिरंगी, झांसी भरोसे ना रहियो ना रहियो ना रहियो ना रहियो। इन राष्ट्रीय और क्रांतिकारी लोकगीतों को जनसभाओं में गाकर सुनाया जाता था। नागपुर के संत तुकडोजी महाराज की रचनाएं महाराष्ट्र से लेकर छत्तीसगढ़ तक लोकप्रिय हुई थीं। वे हिंदी और मराठी में भारत भूमि की वंदना गाया करते थे। स्वाधीनता आंदोलन के दौरान एक महत्वपूर्ण परिवर्तन ये हुआ कि ग्रामीण महिलाएं मांगलिक अवसरों पर अपनी बोलियों में देशभक्ति के गाने गाने लगीं। फाग, कजरी, मल्हार, आल्हा, बिरहा, लावणी के साथ साथ हरियाणा में रागिनी में भी स्वाधीनता के स्वर मुखर हो उठे थे। ब्रिटिश सरकार आम जनता पर उसकी बोली में रचे गए इन हृदयस्पर्शी लोकगीतों का प्रभाव देखकर घबरा गई। उसने कई लोकगीतों को जब्त कर लिया और अनेक लोकगीतकारों को कारागारों में बंद कर दिया। 1857 की क्रांति में सेनाओं के साथ साथ आम जनता ने भी भाग लिया था। अलग अलग क्षेत्रों के इन जननायकों की वीर गाथाएं स्थानीय बोलियों में लिखी गईं और क्षेत्र विशेष में ही ये लोकप्रिय हुईं। इन लोकगीतों में इस इलाके में लड़ी गई लड़ाइयों का रोचक वर्णन है। रायबरेली जिले के शकरपुर के राजा बेनी माधव ने सन 57 की क्रांति में अपनी देशभक्ति और शौर्य का परिचय दिया। अंग्रेजों के प्रलोभन के बावजूद वे अंतिम सांस तक लड़ते रहे। उनकी प्रशस्ति में लोक रचनाकार ने गाया, राणा बहादुर सिपाही अवध में धूम मचाई मोरे रामा रे, लिखी लिखी चिट्ठियां लाट ने भेजी, आन मिलो राणा भाई रे। जंगी लिखत लंदन से मंगा दूं, अवध में सूबा बनाई रे, जवाब सवाल लिखो राणा ने, हमसे न करो चतुराई रे। जब तक प्राण रहे तन भीतर, तुम कब खोद बहाई रे, राणा बहादुर सिपाही अवध में धूम मचाई मोरे रामा रे। अवध के इस इलाके में बेनी माधव बावनी भी बहुत लोकप्रिय है, जो लोक कवि कृष्णशंकर शुक्ल कृष्ण ने लिखी थी। बाराबंकी जिले की चल्हारी के 18 वर्षीय राजा बलभद्र सिंह ने 1857 की क्रांति में अंग्रेजों से जमकर लोहा लिया था। उनकी प्रशस्ति में कई लोकगीत रचे गए, जिसमें पूरे संग्राम का अक्षरशः वर्णन है। नवाबगंज के इस युद्ध के वर्णन का आल्हा भी मिलता है, जो भागू कवि ने लिखा था। ये भी आंखों देखा वर्णन ही है। गोंडा के राजा देवी बख्श सिंह भी क्रांति में लड़ते लड़ते नाना साहब पेशवा के साथ नेपाल चले गए थे। उनका राज्य अंग्रेजों ने कब्जा कर बांट दिया। तब लोक कवि उन्हें याद कर लिखता है, जब राजा के राज रहा, तब सुखी सबे संसार रहा, धान जुंधरिया सामा को दो, सस्ता भाव बिकाए रहा। सन 57 की क्रांति का लोकमानस पर इतना गहरा प्रभाव पड़ा कि मेरठ के आसपास के बच्चे खेल खेल में गाते थे, लबालब कटोरा भरा खून से, फिरंगी को मारा बड़ी धूम से, लबालब कटोरे में हल्दी पड़ी, फिरंगी के लश्कर में भग्गी पड़ी। 1921 के प्रथम असहयोग आंदोलन के दौरान कई रचनाएं नेताओं के नाम से लिखी गईं। उनमें चरखे पर लिखा ये गीत बहुत लोकप्रिय हुआ था।
चरखा के राग सुहावन अति मन भावन हो। चरखा के राग सुहावन अति मन भावन हो। चरखा के राग सुहावन अति मन भावन हो। सखियाँ सब मिली चरखा चला बहु देश दुख टारहु हो। सखियाँ सब मिली चरखा चला बहु देश दुख टारहु हो। चरखा चला बहु देश दुख टारहु हो। सखियाँ सब मिली चरखा चला बहु देश दुख टारहु हो। चरखा के मनहर रूप सुखद छवि छावहु हो। चरखा के मनहर रूप सुखद छवि छावहु हो। सखियाँ घर घर चरखा चला बहु जुग पलटावहु हो। सखियाँ घर घर चरखा चला बहु जुग पलटावहु हो। सखियाँ सब मिली चरखा चला बहु देश दुख टारहु हो। सखियाँ सब मिली चरखा चला बहु देश दुख टारहु हो। चरखा सूरज के सिंगार की किया होल सावन हो। चरखा सूरज के सिंगार की किया होल सावन हो। सखियाँ बेहसी बेहसी सब गातहु साज सजावहु हो। सखियाँ बेहसी बेहसी सब गातहु साज सजावहु हो। सखियाँ सब मिली चरखा चला बहु देश दुख टारहु हो। सखियाँ सब मिली चरखा चला बहु देश दुख
देश दुख टारहु हो। सखियाँ सब मिली चरखा चलावहु, देश दुख टारहु हो। ललना जन्म के बधैया से मोद बढ़ावन हो। ललना जन्म के बधैया से मोद बढ़ावन हो। सखियाँ सब मिली चरखा चलावहु, युग पलटावहु हो। सखियाँ सब मिली चरखा चलावहु, युग पलटावहु हो। सखियाँ सब मिली चरखा चलावहु, देश दुख टारहु हो। सखियाँ सब मिली चरखा चलावहु, देश दुख टारहु हो। हिमाचल और पहाड़ी क्षेत्रों में स्वाधीनता से जुड़े लोकगीतों में अंग्रेजों के शासनकाल में प्रचलित भेंट, बेगार और अमीरों की विलासितापूर्ण जिंदगी का उल्लेख मिलता है। गीतों में उन वीरों का भी वर्णन किया गया है जो स्वतंत्रता संग्राम में लड़ते लड़ते शहीद हुए थे। गंगा जी को तीर नेरू, गंगा जी को तीर झम, सुमन नागेंद्र मोलू नेरू, गढ़वाल का वीर झम। गढ़वाल के लोकगीतों में नेताजी सुभाष चंद्र बोस और उनकी आज़ाद हिंद फौज के सैनिकों का गौरव भी खूब गाया जाता है। जय हिंद अखोड़ की साई, नेताजी जय हिंद, जय हिंद बर्लिन पहुंचीन, नेताजी जय हिंद। जय हिंद माँ गुंजीरो, नेताजी जय हिंद, जय हिंद कुनारो, नेताजी जय हिंद। राजस्थान के लोक कवि बांकीदास ने 17वीं शताब्दी के मध्यकाल में ही घोषित कर दिया था कि ये जो अंग्रेज देश में आ रहे हैं ये हमारे लिए चेतावनी स्वरूप हैं। उन्होंने लिखा, आओ इंग्रेज मुल्क रे ऊपर रे। राजस्थान में बड़े राजाओं की अपेक्षा छोटे जागीरदारों ने बगावत का झंडा बुलंद कर संघर्ष किया था। उनकी प्रशस्ति में अनेक रचनाएं मिलती हैं। इनके अलावा छत्तीसगढ़ी, हल्बी, मैथिली, मगधी, भोजपुरी और पंजाबी में भी विपुल लोक साहित्य मिलता है जिनमें स्वाधीनता के रंग बिखरे हुए हैं। इनके लोक स्वर आज भी गहरे अंधेरे में गूंजते हैं और उजाला करते हैं हमारे मन में, क्योंकि ये लगन है आज़ादी की लगन। लगन आजादी दी, हाय लगन आजादी दी। जरा वे लगन, जरा वे लगन, जरा वे लगन, ओ जरा वे लगन, जरा वे लगन आजादी दी। लगन आजादी दी, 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 जरा वे लगन, जरा वे लगन, जरा वे
बनना दस्या सबनू खोल के मुल्क पीछे जिसने जान दिती ये वे अपनी रोल के ओ सरदार शहीदा होया ओ सरदार शहीदा होया वेखो करके खोल के खिदमत समझ आजादी दी जावड़िया कफन दे विच जरा वे लगन जरा भी लगन जरा भी लगन आजादी दी लगन आजादी दी जरा भी लगन आजादी दी लगन आजादी दी जरा भी लगन आजादी दी लगन आजादी दी दिन नू चैन करार कदेना रात नू भी नी सोंदे ने बड़ वाहे नी दर्द विच उठ उठ के ओ बैंदे ने किसे वेले भी वेख लो किसे वेले भी वेख लो ओ गोतियां दे विच बैंदे ने हासिल किवे आजादी नू कर लईए इस संदे विच जरा भी लगन जरा भी लगन जरा भी लगन आजादी दी लगन आजादी दी जरा भी लगन आजादी दी लगन आजादी दी। अभी आप सुन रहे थे कार्यक्रम वतन का राग। परिकल्पना और मार्गदर्शन श्री मनोज श्रीवास्तव। समन्वय किया संजय यादव ने और स्वराज संस्थान संचालनालय के लिए इसे प्रस्तुत किया सुनीता सिंह ने। ये वतन का वतन